बारिश तो नहीं लगी थी। जी कौन सा गुजरा है अभी इंटरचेंज? ये आ गया बोर्ड। कौन सा इंटरचेंज गुजरा है? ये जो पीछे गुजरे ना ये हवेलियाँ अब्टाबाद वाला है, मतलब अब्टाबाद जिसके आना और किसी इंटरचेंज से ना गुजरते हैं। आगे जो इंटरचेंज इसके बाद नेक्स्ट आता है वो फिर कलंदराबाद है, वो भी अब्टाबाद कलंदराबाद वाला। वो जितने मनसेरा के पहले पहले जिनके गाँव है जैसे कलंदराबाद है, दादा है, मांगल है, इस तरह उस एरिए में महिपाल जिन्होंने जाना है वो वाला एरिया। वो कौन से इंटरचेंज से उतरेंगे? वो कलंदराबाद और अब्टाबाद कलंदराबाद और अब्टाबाद। उन्होंने सीधा जाना है नारायण भगवानों के लिए, फिर आगे आगे टनल वाला रास्ता है, आगे फिर ठाकुर तक। ये देखें जी अभी हमने अब्टाबाद और इंटरचेंज क्रॉस किया है और बारिश बड़ी ज़बरदस्त हो रही है। क्या नज़ारा है। ये देखें जी पहली टनल आ गई है। जब हम अब्टाबाद जा रहे होते हैं ये पहली टनल है जिसकी लंबाई जो है ना वो 1724 मीटर इसकी लंबाई है। तो चाइना के दावों से ये सिंगल साइडेड है, एक साइड जाने की ये अलग ट्रेन है और वापस आने की दूसरी साइड पे सेपरेट ट्रेन है। तो जो लोग अरब में या यूरोप में ज़्यादातर तो जो है ना सऊदीया दुबई में है ऐसी टनल्स बनी हैं, बड़ी ज़बरदस्त आउट क्लास किस्म की टनल है। तो ये वो पहली टनल है, इसके बाद 2 से 3 टनल और आएंगी। आपको सारे इंशाल्लाह 1 बाय 1 व्लॉग में सारी टनल दिखाऊंगा। क्यों जी मौली साहब? आगे पास एक और टनल आसी छोटी है। अच्छा उसके बाद जी अगली टनल आने लगी है। ठीक है, इसकी जो लंबाई है ना वो होगी तकरीबन कितनी जी? 372 मीटर। ये छोटी टनल है और ये भी डिफरेंट है, अलग अलग है, आने जाने की दोनों अलग अलग हैं। ये जी हम जिस से गुजर रहे हैं इसको अब्टाबाद कहा जाता है, अब्टाबाद टनल नंबर 2। ये अल्लाह भला करे हमारे चाइना के भाइयों ने बना के दी थी, पाक चीन दोस्ती बांध चाहे। ये जो है ना शुरू होते ही ख़त्म हो जाती है। ये आप कह लें जो पिछली टनल थी ना उससे 6 टाइम्स छोटी है। ये वो तकरीबन 1732 किलोमीटर थी और ये 372, 4 टाइम्स ऑलमोस्ट। अच्छा जो लोग ये देखें जी ये चाइना ने बड़ा ज़बरदस्त कंसेप्ट दिया है मेडिटेरेनियन वॉल के लिए ना। ये देखें जी ये बड़ा अच्छा एक कंसेप्ट है। अगर आप किसी एरियाज में रहते हैं तो रिटेनिंग वॉल ऐसी बनाएं, ग्रीनरी भी मेंटेन रहेगी और लैंड स्लाइडिंग भी नहीं होगी। चमकता सूरज। ये लें जी ये अब आ गया जनाब अली कलंदराबाद वाला इंटरचेंज आ गया। 1 किलोमीटर बाद है अभी। 1 किलोमीटर के बाद आ रहा है कलंदराबाद वाला इंटरचेंज। अभी हम यहाँ से निकलेंगे और राजा साहब क्या नाम है जी? राजा फरहान साहब और राजा अब्दुल्ला 2 अजीम हस्ती हैं, इनको हमने पिक करना है। चलो जी ये जनाब अली अभी हम दाखिल होने लगे हैं जी कलंदराबाद मनसेरा इंटरचेंज की तरफ। ये जी जाता कलंदराबाद का जो कलंदराबाद और मनसेरी का जो है ना ये हम दाखिल हो रहे हैं यहाँ से टोल की तरफ। बताएं जी यहाँ से क्या रूट नज़दीक पड़ता है जी? यहाँ से दिल भाई ऐसे है ना, हमने तो वैसे अपने कज़न है हमारे कुली की आपके उनको हमने यहाँ से पिक करना है। ठीक हो गया। और एक तरह से हमारे लिए ये सूटेबल होगा, बजाय इसको उनको पिक करके वापस आएंगे ये हमें लम्बा पड़ेगा। यहीं से हम कलंदराबाद इंटरचेंज से बाहर उतरेंगे, दाता से आगे बाईपास एक आता है बालाकोट नारायण का गान वाला, उस रास्ते से हम टर्न लेके सीधा हम चले जाएंगे आगे बालाकोट वाले रास्ते पे। ये हमें इस साइड से काफ़ी शॉर्ट पड़ेगा। अगर लोग जो रावलपिंडी इस्लामाबाद से आते हैं उनको यही चाहिए वो सीधा मनसेरा जाएँ, मनसेरा से आगे वो टनल क्रॉस करके वहाँ से इंटरचेंज आता है, वहाँ से जाएँ। सही है जी, समझ आ गई। ये जो ना अभी हम इस इंटरचेंज से निकलेंगे, हमने तो अपने दोस्तों को पिक करना था, मगर वैसे ना अगर बाई रूट भी देखा जाए ना तो ये रूट हमें बड़ा सूटेबल पड़ेगा। इनको हम यहाँ से पिक करेंगे और बाईपास से होते हुए बालाकोट वाले रास्ते पे चढ़ जाएंगे। उधर चाय पियेंगे, इनको में गाड़ी कराओ उधर पहुँचो, इनको ताकि ना ज़रा एहसास हो।
इधर ये ना कुछ बंदे देखते हैं उसको 2-3 कतरे आज डाले करवाते हैं आप उधर ही जहाँ हमने चाय पीनी है ना उधर ही मैकेनिक है। ये उन्होंने ची बंद कर दी। उसको मैंने बताया भी हम वाह फौजी लेफ्ट ये जी जो मोटरवे से रोड आई थी उससे उतर के ये अब हम लेफ्ट हो रहे हैं, तो ये पुराना रोड जिसको हम कहते हैं ना, ये यहाँ से टोटा आ रहा है। देखिए अल्लाह खैर असले नहीं हो ये ना वो दीवाना अपने हिसाब से ठीक है अब ये ये बड़ी- नहीं ना भेजो तो देख नहीं रहा कि मैं रुक के जाऊँ उसकी ये जनाब ये आगे कलंदराबाद बाजार आ जाएगा। ये अब कलंदराबाद बाजार आ गया जी। छोटे वालों का वैसे दिमाग मेरा होता है। शीशा खोला तो ठंडी हवा आई है। जीटी रोड पे आए तो आपने अपनी बचत खुद करनी है, ठीक है। अभी आपने देखा टोटा पीछे से आ रहा है, देख रहा है जी गाड़ी रोड पे चढ़ रही है, उसके बावजूद उसने बिल्कुल सर पे चढ़ के गाड़ी साइड पे की है। ये लोकल ड्राइवर है ना, ये ऐसी हाँ ये लोकल ड्राइवर हैं और बस अपना आप संगी आप बचाना है मेरा मुझ मजे करो। अब मैं तो अपने ये जी कलंदराबाद का बाज़ार है। जब आप कलंदराबाद के बाज़ार में आए ना तो आते साथ ही आपको एक ही चीज़ की खुशबू आएगी। वो किस चीज़ की आएगी जी? कबाब भी कबाब की। लेकिन कबाब का मैं आपको बता दूं भाट साहब, इधर एक पीछे है बिस्मिल्लाह न्याजी कबाब वाला, वो सबसे पुराना बंद है। उससे आपने अगर जब कभी भी आप लोग आए ना उससे टेस्ट करने हैं कबाब। ठीक है जी। जब भी आपने आना है ना कलंदराबाद बाज़ार में ना, कलंदराबाद आप लोग आएँ। कलंदराबाद बहुत फेमस है चप्पल कबाब के वाले से, ठीक है। और ये जो अभी अफसान ने बताया जी, क्या नाम बताया दोबारा बोली? ये बिस्मिल्लाह वाला है या न्याजी वाला? बिस्मिल्लाह और या न्याजी, ठीक है। ये देखें अब आपको जगह जगह पे ना बिस्मिल्लाह कलंदरी कबाब शॉप और ये न्यारी, यहाँ पे ज़्यादातर कबाब वाले लोग मिलेंगे, ठीक है। क्योंकि पहाड़ी इलाके यहाँ पे, मगर यह कि पठान पख्तून भाई बहुत हैं हमारे, तो पख्तून बड़ा अच्छा कबाब बनाते हैं, चप्पल कबाब बनाते भी हैं और खाते भी हैं शौक से। तो जब भी आप दाता जा रहे हों, कलंदराबाद हो, तो आपने ये कबाब लाजमी ट्राई करना। ये लें जी, एक स्टे और हुआ है हमारा ये चेयरमैन होटल पे। चाय शाय पियेंगे और कुछ देर जो है ना अब्दुल्ला और फरहान का इंतज़ार कर रहे हैं। चेयरमैन होटल है जी। चेयरमैन होटल पे कौन सी चाय का ऑर्डर दिया है? गुड़ वाली। कौन सी चाय पिएगा? शक्कर वाली। शक्कर वाली। तू कौन सी पिएगा जी? शक्कर वाली। शक्कर वाली चाय पियेंगे। ड्राइवर को चौकस करेंगे, चौकस। पहले ही जना शिकारी कैप पहन के जना शिकार बैठा हुआ है। हमारी शक्कर वाली चाय कैसी है? हाँ जी आबा साहब। क्या बात। चेयरमैन वो पीछे लिखा पाजी, चेयरमैन। देखने वाले दर्शकों के लिए चेयरमैन होटल पे आफा साहब हमें लेके अपने इलाके के। चाय पिए साथ साथ वो पहाड़ों के नज़ारे करें, आसमान